दोस्तों आज हमारे पास मार्शल का एम्बर्टन 2 रिसीव हुआ है रिपेयर के लिए और प्रॉब्लम ऐसा है, ये ऑन वगैरह हो रहा है लेकिन इसमें से कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा। ये टोटली नो साउंड स्टेट में रिसीव हुआ है। ये इसमें कॉमन प्रॉब्लम है और ये मोस्टली हाई एम्पियर का चार्जर लगाने की वजह से या तो अंदर कुछ इंटरनल शॉर्टिंग होगी तब ये ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो मोस्टली इसमें ब्लूटूथ आईसी, चार्जिंग आईसी और बैटरी का प्रॉब्लम निकलता है। अभी हम इसके ख़राब कंपोनेंट्स और बैटरी रिप्लेस करेंगे और इसे चेक करेंगे।